एक बार एक जंगल में एक बहुत ही शांत स्वभाव का हाथी रहता था। सभी जानवर उसका बहुत सम्मान करते थे। एक बार हाथी एक नदी किनारे जा रहा था। उसकी नज़र एक मगरमच्छ पे पड़ी। मगरमच्छ के ऊपर चट्टान पड़ी थी। वो बहुत जोर से चिल्ला रहा था, अरे मुझे बचाओ, अरे मुझे बचाओ, मेरे पर पत्थर पड़ा हुआ है, मैं मर जाऊंगा, मुझे बचाओ, कोई मुझे बचाओ। हाथी बोला, मगरमच्छ भैया, आपके ऊपर ये चट्टान आई कैसे? मगरमच्छ बोला, अरे ये पास में पहाड़ है, उसी से ये पत्थर आया है और मेरे ऊपर आके गिर गया, उसी से मैं दब गया, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। हाथी कहता है, मैं अभी ये चट्टान आपके ऊपर से हटा देता हूँ। ये कहकर हाथी ने मगरमच्छ के ऊपर से वो चट्टान हटा दी। जैसे ही चट्टान हटी, मगरमच्छ हाथी की तरफ बढ़ा और हाथी के एक पैर को खाने लगा। ये बातें कहकर हाथी जोर जोर से चिल्लाने लगा, अरे मगरमच्छ भैया, अरे मगरमच्छ भैया, मैंने तो आपकी मदद करी है, आप उल्टा मेरा ही पैर खा रहे हो, मुझे बचाओ, मुझे छुड़ाओ इससे, मुझे छुड़ाओ इससे। पास ही में पेड़ के पीछे खड़ा एक भालू हाथी के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर हाथी की तरफ दौड़कर आता है और पूछता है, अरे भैया हाथी, ये क्या हो गया आपके, क्यों चिल्ला रहे हो, क्यों चिल्ला रहे हो? हाथी उससे अपनी सारी बात बता देता है। ये सारी बातें सुनकर भालू कहता है, अरे भैया हाथी, एक बात बताओ, इसके ऊपर चट्टान पड़ी हुई थी, पर ये बचा कैसे, ये मरा क्यों नहीं? मेरे तो कुछ समझ में नहीं आया। फिर भी हाथी ये बताता है कि भैया, मैंने इसकी मदद करी, इसके ऊपर चट्टान पड़ी थी, चट्टान पड़ने से ये मर भी जाता, पर मैंने इसकी मदद करी और इसकी जान बचाई। फिर भी भालू यही कहता है, अरे भैया हाथी, मैं कैसे मान लूँ कि इसके ऊपर पत्थर पड़ा हुआ था और ये मरा नहीं, ये बच गया, मैं इस बात को कैसे मानूं? ये बातें सुनकर हाथी कहता है, अरे भैया, इसके ऊपर पत्थर पड़ा हुआ था और ये दब रहा था, ये मर जाता, पर मैंने इसकी जान बचाई। ये बातें सुनकर मगरमच्छ कहता है, अरे भैया हाथी, एक काम करो, दोबारा से मेरे ऊपर उस पत्थर को रखो, फिर देखते हैं कि मैं बचता हूँ या मरता हूँ। ये बातें सुनकर हाथी दोबारा से उस पत्थर को मगरमच्छ के ऊपर रख देता है। मगरमच्छ के ऊपर पत्थर रखते ही भालू कहता है, अरे भैया हाथी, चलो यहाँ से। हाथी बोलता है, अरे भैया भालू, इसके ऊपर से पत्थर तो हटा दूँ। भालू कहता है, अरे भैया हाथी, पत्थर मत हटाना, ये मदद के लायक नहीं है, चलो यहाँ से। ये बातें कहकर दोनों वहाँ से चले जाते हैं। इससे यही सीख मिलती है कि कभी किसी को धोखा नहीं देना चाहिए।